मछली है, मछली। हाँ मत पकड़ो, गंदा हो जाएगा हाथ। मछली है, हाँ मछली। क्या है यादो? मछली। सचिन का हाथ गंदा हो गया ना, अभी नहाना पड़ेगा। रुको तो, दिखाओ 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 कितना बड़ा मछली। ओ बड़ा बड़ा मछली। ये यादो क्या मछली? बड़ा बड़ा मछली है यादो। क्या है? गंदा हो गया सब हाथ। फिश। ओ मछली नहीं है, फिश है। या फिश फिश। बड़ा मछली है। वाओ फिश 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 फिश। क्या है? गंदा आ गया, गंदा आ गया आदू। अभी रुक, मम्मी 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 पापा करे, रुको। मछली मछली मथेरी गंदा आ गया, हाथ सब तुम लोग का गंदा हो गया। मत करो।